हेलो गाइस, अभी अभी जो मैंने दिखाया था वीडियो में वही प्रॉब्लम अभी जो जो दिख रहा था। रीजन बोल के इधर महिंद्रा में 3XO में जो हो रहा था, इधर जो मैं राउंड मार्क किया हूँ देखो, वही वही इधर दिख रहा था। इधर दिख रहा, तो मैं क्या किया, वो महिंद्रा डीलरशिप को मैं डीलर को मैंने कॉल किया। वो कॉल करने के बाद वो प्रॉपर गाइडेंस दिया मुझे क्या क्या करने का बोल के। वो किया थोड़ी देर, मतलब 15 मिनट से 20 मिनट गाड़ी एकदम ऑन ही थी, ऑटोमेटिकली रेस ले रहा था। उसके बाद ऑटोमेटिक वही बंद किया, रीजनरेशन कंप्लीट बोल के उधर आया। अभी देखो गाड़ी हम चल सकते हैं। थैंक यू।